आखिर मंदिरों में घंटियाँ क्यों लगाई जाती है? दोस्तों, इसके पीछे भी साइंस छुपा है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। दोस्तों, मंदिर जाते समय आपने घंटियों की आवाज़ ज़रूर सुनी होगी और बड़े चाव से आपने भी घंटी बजाई होगी। लेकिन क्या आपको घंटी बजाने के पीछे का साइंस पता है? दरअसल दोस्तों, कई लोग धर्मों के कई चीज़ों को अंधविश्वास का नाम दे देते हैं, लेकिन इन मूर्खों को पता नहीं कि उनमें भी कई साइंटिफिक बातें भी मौजूद होती है। जैसे मंदिरों में जो घंटियाँ लगी होती है, उन्हें सिर्फ देवताओं को प्रसन्न करने के लिए नहीं लगाया जाता है, बल्कि इन घंटियों का साउंड एक पॉजिटिव एनर्जी को क्रिएट करता है। यही नहीं, घंटियों के साउंड में जो वाइब्रेशन होती है वो इतनी पावरफुल होती है कि उसके कांटेक्ट में आने वाले जर्म्स या बैक्टीरिया मर जाते हैं। इसलिए ही मंदिरों के आसपास का एरिया काफ़ी सकारात्मक माहौल वाला और बैक्टीरिया से दूर होता है। दोस्तों, जानकारी अच्छा लगा हो तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखना।